अरे यार, पेट से गुर्र गुर्र की आवाज सुनकर हंसी आती है ना? तो चलो इसका मजेदार नाम बताते हैं। पेट में जो गड़गड़ाहट होती है ना, उसे डॉक्टर लोग बोर्बोरिग्मस कहते हैं। अजी हाँ, बोर्बोरिग्मस। ये तब होता है जब गैस और खाना आपकी आंतों में मिलकर नाचते हैं। अगली बार जब पेट बोले गुर्र गुर्र, तो बोलना, अरे ये तो मेरा बोर्बोरिग्मस है, कुछ खास नहीं। और हंसना हंसाना सेहत के लिए अच्छा है ना? तो ये मजेदार जानकारी दोस्तों के साथ भी शेयर करो और पेट की गड़गड़ाहट को एंजॉय करो, क्योंकि ये तो सेहत की निशानी है।